वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत। दोस्तों, आप सभी की डिमांड पे मैं फिर से एक और वीडियो लेकर आ चुका हूँ। तो आप सभी कमेंट आए थे, आज मैं सोचा क्यों ना आप सभी के कमेंट पे एक नया वीडियो बना दी जाए। ठीक है, तो आज आप कमेंट आए थे और आप सभी बोल रहे थे यार, मतलब बहुत सारी कमेंट्स है ऐसी, तो सभी के बारे में आज मैं बताने वाला हूँ। और मैं आपसे हर वीडियो में बोलते हुए, तो आपको जो भी दिक्कत है मुझे कमेंट में बता सकते हो, आपका सोल्यूशन मैं बता दूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते, देखिए हमारे पास कमेंट जो आई थी, एक बोल रहे थे भैया, उन्होंने बहुत अच्छी बात करी कि ये सभी की छुट्टी कर देगी। वो बात हकीकत है, ये छुट्टी सभी कर देगी भाई साहब। आपको ये ओला स्कूटर एक ऐसा ही स्कूटर है जो कि अभी तक मार्केट में बिल्कुल तहलका मचा रहा है, क्योंकि ये अभी तक का सबसे टॉप का नंबर 1 स्कूटर है, जो कि बिल्कुल बैटरी के मामले में एक नंबर है, चार्जिंग के मामले में एक नंबर है, उसकी मोटर की बात करें तो एक नंबर है, कोई भी दिक्कत नहीं है। क्योंकि इसकी बस थोड़ी सी बिल्ड क्वालिटी, हाँ मैं कह सकता हूँ थोड़ी कमजोर है, बाकी लेकिन बिल्कुल बेहतरीन है। अगर इसकी हम बात करें इसकी लाइट्स वगैरह की, तो काफी हैवी है इसकी रेस वगैरह। और बात करें इसकी ड्रैग रेस की, तो कभी एक वीडियो हम जरूर आपको एथर के ऊपर बना करके देंगे। दिक्कत सिर्फ यही है कि हमारे यहाँ पर ना जगह नहीं है, क्योंकि हमें चाहिए खाली सड़क, और हम चाहते नहीं कि हम बड़ी सिटी के अंदर इसकी ड्रैग रेस कराए, किसी की चोट वगैरह लग जाए। ठीक है, तो ये भाई बोल रहे थे हमारे से कि ये सबकी छुट्टी कर देगी, तो भाई साहब ये छुट्टी ही कर देगी सबकी, क्योंकि ये बिल्कुल बेहतरीन है। और नेक्स्ट एक हमारे पास कमेंट आए थे कि सर मेरी ओला में ना तो आवाज आती है, मतलब झंझनाहट सी की एक आवाज फील होती है, वो साइड से है उनकी फ्रंट से, मतलब मुझे नहीं पता कहाँ से बोल रहे, बस उन्होंने इतनी कमेंट करी थी। तो मैं आपको बता देता हूँ भाई साहब, इसके अंदर ना आप मेरे पहले चैनल पे जाना, उसमें मैंने वीडियो पूरी बना रखी है इसकी खोलने की, यहाँ तक कि इसका पूरा हेड वगैरह सारी चीजें खोल रखी थी। इसके यहाँ पे बूट वगैरह भी यहाँ से खोल रखा था इसका। और हमने आगे का फ्रंट साइड भी पूरा इसका, ये जो छाती का है ना, इसका पूरा खोल दिया था हमने। तो एक चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, अगर आपके यहाँ से कुछ भी फील हो रहा है ना, आप इसको आराम से घर बैठे इसको आराम से निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पे देखिए होता क्या है, इधर की साइड ना एक, मतलब आपने देखा होगा एक लॉक होते हैं, ठीक है, एक छोटे से इस टाइप का लॉक टाइप के होते हैं, वो आपस में ऐसे लग जाते हैं, जिस वजह से ये आराम से निकल जाता है और लग भी जाता है। ठीक है, तो आप इसको आराम से घर पे भी निकाल सकते हैं। देखिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, देखिए ये रहा, ये आपको दिख रहा होगा ना यहाँ पे, ये थोड़ा सा आपको मैं दिखा देता हूँ, देखिए ये रहा। ये वाला लॉक जो है इस टाइप के लॉक होते हैं इसके अंदर, ये आराम से निकल जाते हैं। अगर आप किसी टेस्टर वगैरह पेचकस वगैरह से निकाल लोगे ना, इसको खोल करके आराम से आप आराम से इसके आवाज को बंद कर सकते हो। अब आवाज में आपको करना क्या है, यहाँ से जब इसको आपको लॉक को ओपन कर लोगे, इसकी सारी चीजें यहाँ से खोल लोगे थोड़े से इसके अंदर, बल्कि हेड को खोलते समय थोड़ी आपको दिक्कत आएगी, लेकिन इसको आप बड़े आराम से खोल सकते हो। अब देख खोलने का तरीका मैं बता देता हूँ। यहाँ पर ना कुछ स्क्रूज वगैरह होते हैं, आपको ये उतारना होता है यहाँ से, हमने टेप लगा रखी है यहाँ पर, ठीक है, जिससे डस्ट वगैरह ना जाए, पानी वगैरह ना जाए। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ से इसको खोल लेना है, यहाँ से स्क्रूज वगैरह निकाल लेने हैं, यहाँ से ये वाले स्क्रूज निकाल लेने हैं, एलन की इसके साथ आती है ओला के, और यहाँ से आप इसको आराम से निकाल सकते हो। ठीक है, निकालने के बाद अब आपको करना क्या है, इसके अंदर से जो आवाज आती है ना, वो होती है कनेक्टर्स की। जो इसके अंदर कनेक्टर्स दिए गए हैं वो लूज रहते हैं, उस पर टाई वगैरह नहीं लगी रहती, आपको वो बांध देने हैं, मतलब टाई वगैरह लगा करके बिल्कुल अच्छे से ओके कर देने हैं, तो वो आवाज आनी बंद हो जाएगी। आपको ये सोल्यूशन हो गया। ठीक है, बाकी हेड वगैरह की आप एक बार वीडियो देख लेना, क्योंकि मैं आपको एडवाइस नहीं दूंगा खोलने, क्योंकि मेरे से भी नहीं खुला था ये, मैंने वीडियो बना रखी थी तो उसमें भी ये नहीं खुला था। तो अब नेक्स्ट आते हैं अगली कमेंट पे। तो भाई एक भैया हमारे से बोल रहे थे कि बिल्कुल घटिया स्कूटर है। तो भाई साहब यार, मैं उनसे ये पूछना चाहूंगा कि ये घटिया किस लिए है, मुझे कमेंट में बताना कि घटिया है किस लिए, क्योंकि मैं आपके लिए बिल्कुल एक नंबर रिव्यू देता हूँ, बिल्कुल बेहतरीन बताता हूँ। बस वो मेरे ख्याल से जहाँ तक है, उन्होंने इसलिए घटिया बोला है क्योंकि इसके बारे में उन्होंने थोड़े से निगेटिव पॉइंट्स बता दिए थे। अब ऐसा वो निगेटिव पॉइंट्स है इसके अंदर, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल खराब है। ओला मैं फिर भी ये बोलूंगा, ओला बिल्कुल बेस्ट है। अगर आप कंपैरिजन करोगे ना किसी स्कूटर के साथ इसको लेकर के, तो भाई साहब ओला कहीं ना कहीं आगे निकलती है, क्योंकि एथर भी कहीं ना कहीं भी नहीं है इसकी टक्कर पे कहीं भी। मैंने एथर भी चलाई है, मैंने शॉर्ट वीडियो भी डाल रखी है। एथर का ना यहाँ पे फैन लगा हुआ होता है, इधर की साइड यहाँ पे फैन लगा हुआ होता है। अगर आप उसको हाइपर, उसका वॉर्प मोड होता है, यानी कि हाइपर मोड आप बोल सकते हो, टॉप मोड पे, ठीक है। अगर आप उसको चलाओगे ना, तो यहाँ से फैन की इतनी गंदी आवाज आती है ना, और चलने की भाई साहब पूछो मत, बोरिंग लगता है बिल्कुल, मतलब कंफर्ट नहीं फील होता है, ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या ही चल रहा है, जनरेटर सा फील होता है। तो वो बिल्कुल बेकार है, मुझे ओला बेस्ट ही लगती है। बस ये थोड़ा सा हमने निगेटिव पॉइंट्स की बता दी थी, इसके अंदर ये दिक्कत है, ये दिक्कत है, देखिए माइनर सी ये थोड़ी दिक्कत आ जाती है, इसके ट्रंक वगैरह का दिक्कत कर दिया, बूट वगैरह में पानी वगैरह चला जाता है। अब हमारे पास एक कमेंट हो रही थी कि सर इसके अंदर बूट्स में ना पानी जाता है, अब उसका सोल्यूशन क्या है। तो वैसा उसका, वैसे देखिए कायदे में सच बताऊं तो कोई भी सॉल्यूशन नहीं है यहाँ पर, पानी चाहता है, क्योंकि इसका जो रबड़ वगैरह लगी हुई है ना, वो काफी
हद तक जो है बिल्कुल खराब तरीके से लगी हुई है, क्योंकि पानी जाएगा ही जाएगा, पानी बिल्कुल लिक्विड होता है, तो वो जाएगा ही, वो कहीं ना कहीं से रास्ता बना ही लेता है। तो आपको अगर उससे बचना है तो आप एक काम कर सकते हो, यहाँ से आपको करना क्या है, एक रबड़ आती है, ठीक है, आपने देखा होगा जो स्पीकर्स होते हैं उनके किनारे पे रबड़ लगी होती है, इस टाइप की एक रबड़ आती है, आप उसको अंदर इनबिल्ड करा सकते हो फेविकोल के द्वारा उसको चिपका करके या फिर फिक्स बॉन्ड के थ्रू, ठीक है। आराम से उसको लगा करके यहाँ पर आप आराम से उसको बंद कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली फिर। ये इसका सोल्यूशन है, इससे बेस्ट सोल्यूशन कुछ नहीं है। देखिए मैं आपको एक बार क्लियर कर देता हूँ, देखिए कुछ इस टाइप की आप यहाँ पर ये जैसे इसमें लगी है ना, इस टाइप का फॉर्म लगा सकते हो यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं है। इस पे रखवा दीजिए आप चिपकवा के और ट्रंक को बंद कर दीजिए, बिल्कुल बेहतरीन हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर जो ये गैप दिख रहा है ना आपको, ये गैप ही दिक्कत करता है, बाकी और कुछ नहीं है, पानी वगैरह से आप बचा सकते हो इसको। ये इसका सॉल्यूशन है। अब देखिए घटिया का मैंने आपको बता दी, तो भाई साहब देखिए थोड़े बहुत नेगेटिव पॉइंट्स तो आते हैं। अब देखिए मेरा ये मरगाड़ यहाँ से टूट गया था, इसका बेल्ट कवर टूट गया यहाँ पर। अब बताइए मैं क्या किसी को क्या बोल सकता हूँ, टूटा तो मेरी वजह से ही है ना। कहीं ना कहीं देखिए इतनी अच्छी चीज बनाई है तो उसमें निगेटिव पॉइंट्स निकलते हैं भाई साहब। ऐसे नहीं है कि कहीं अब इंसान को बनाया है तो इंसान के अंदर भी कुछ ना कुछ खराबी होती है ना, सेम वही है। ये भी स्कूटर है, ये भी इलेक्ट्रिक स्कूटर, कुछ ना कुछ तो होएगा। बस हाँ लोगों ने अफवाह फैला दी कि इसके अंदर आग लग जाती है, इसको मत लेना, पैसा बर्बाद है। तो ऐसा मैंने भी थंबनेल बनाया था, पैसा बर्बाद है, ऐसी बात नहीं है। वो आपको दिखाने के लिए हमने थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट्स बता दिए, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको ले सकते हो, ठीक है। जबरदस्ती नहीं है, आप मर्जी है आपकी, ले भी सकते हो ना भी, लेकिन मेरी एडवाइस तो ये रहेगी आप ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी का 100 किलोमीटर का अप डाउन है ना डेली का, कि 50 किलोमीटर जाना 50 किलोमीटर आना, तो बिल्कुल बेहतरीन है, एक नंबर है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बेझिझक होकर के बिना किसी दिक्कत के आप इसको ले सकते हो भाई साहब। इतना एवरेज तो कोई स्कूटी नहीं देती जितना ये देती है। नॉर्मल मोड पे भी आप इसको चलाओगे 100 किलोमीटर देती है। मेरा दिल्ली का जो है ना डेली का अप डाउन रहता है लाल किले से और अपने घर तक का 50 किलोमीटर, 51 पड़ता है बल्कि। और आराम से मैं इधर उधर भी घूमने जाता हूँ इससे, फिर भी बच जाती है 20%, सॉरी 30%। तो और क्या चाहिए आपको ये बताओ। अलॉय व्हील इसके साथ मिलते हैं आपको, डिस्क ब्रेक डबल मिलते हैं, वो भी बिल्कुल बेहतरीन एक नंबर। क्योंकि ये बिल्कुल इक्वल रहते हैं। अगर आपको अगर मान लीजिए स्कूटी आप लेकर के जा रहे हो ना सड़क पे, तो ये बिल्कुल रपटेगी नहीं। बस हाँ एक चीज की दिक्कत है, ये अगर आप इसको लेकर के जा रहे हो ना, थोड़ा कीचड़ वगैरह बारिश वगैरह में फिसल जाती है, वो अलग बात है। वो तो हर कोई फिसलते हैं, अगर कीचड़ में आप लेकर के जाओगे तो फिसल जाते हैं। ये दूसरा उसका कारण ये भी है, इसका टॉर्क है ज्यादा। और ये चीज में इस चीज का इसका एक वो है कि जैसे टॉर्क है इसका, आप इसको लेकर के चले कीचड़ में, ठीक है, थोड़ा सा एक्सीलेटर दोगे, टॉर्क ज्यादा होने की वजह से थोड़ा स्लिप कर जाती है, वो हर किसी में होता है, तो धीरे धीरे निकालोगे तो आराम से हो जाएगा। अब बात करें भाई साहब, एक कमेंट और आए थे कि सर हम एथर ले या ओला ले। तो भाई साहब मैं आपको एक सजेशन देना चाहूंगा, अगर आपको पैसा आपके पास ज़्यादा है तो आप एथर पे आराम से इन्वेस्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसको खरीद सकते हो। अगर आप चाह रहे हो कि पैसा हमारे पास है लेकिन यार अच्छी जगह लगाना चाह रहे हो, तो भाई साहब आप ओला ले लो टॉप मॉडल की, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल एक नंबर है। क्योंकि आपको एथर में ना इतनी महंगी लेने के बाद भी ऐसे फीचर्स नहीं मिलेंगे जो कि आपको ओला के अंदर मिलेंगे। क्योंकि ये सारी चीज़ें सिर्फ ओला के अंदर देखने के लिए मिलती है, जो कि एथर के अंदर नहीं है। एथर की इतनी गंदी वो है ना, बस एथर की क्या मान लो, बिल्ड क्वालिटी मान लो, क्योंकि वो स्टील की दी गई है, उसके अंदर प्लास्टिक की है। मैं भी इसको पहले फाइबर की बोलता था, लेकिन वो ये एक कमेंट हमारे पास भाई ने करी थी कि भाई इसके इतनी उसमें क्या तुम बुलेट प्रूफ बोले होगे क्या बॉडी, तो भाई उनकी बात ठीक है, बुलेट प्रूफ नहीं लेंगे, लेकिन जब इतना पैसा कंपनी इतनी महंगी दे रही है, पैसा इतना ले रही है, तो यार थोड़ा बिल्ड क्वालिटी तगड़ी देनी चाहिए ना। तो अगर आप लेना चाह रहे हो एथर या उसमें कंपैरिजन में, ठीक है, अगर देखना चाह रहे हो तो आप ओला ही ले लो, मेरा सजेशन ये रहेगा। बाकी आपकी इच्छा आप कौन सी लेना चाह रहे हो, क्योंकि एथर इतनी महंगी प्लस उसमें इतनी गंदी आवाज़ फीचर्स नहीं है, ठीक है, और पेट्रोल वाली फीलिंग आती है, तो भाई साहब बहुत गंदा सीन है उसका। मुझे ओला कहीं ना कहीं बेटर लगती है। और नेक्स्ट वीडियो में आपको इसके फीचर्स की दूंगा, और कमेंट में बता देना कि ये किस चीज़ के ऊपर मैं इसकी वीडियो बनाऊँ। एक कमेंट मेरे पास आई थी, भाई ने बोला था कि सर इसको ना एक बार इसका ओपन करके दिखाओ, पूरा फ्रंट का ना ओपन करके दिखाओ और तब इसकी वीडियो बनाना। तो भाई वो भी मैं आपके लिए जल्द ही ओपन कर दूंगा, क्योंकि अभी मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा है, इस वजह से मैं इसको ओपन करने में पूरा दिन निकल जाता है, और बंद करने में भी, क्योंकि हमें बंद भी करनी होती है, ठीक है। तो उसके लिए भी हम जब कभी फ्री होंगे तो आपके लिए इसको पूरा खोल करके आगे से फ्रंट एक बार दिखाएंगे क्लियरली कि आपको खोलना किस तरह से, ठीक है, क्योंकि हेड वगैरह एकदम से खुल नहीं पाता। अब देखिए एक लास्ट में आपको और बता देता हूँ, एक भाई की कमेंट आई थी कि सर मान लीजिए मेरे मेरे पास एक ओला है, ठीक है, उनके पास एक ओला थी, बोल रहे थे कि इसमें ना गैप आया हुआ था, ठीक है, तो मतलब कंपनी की तरफ से गैप आया हुआ था, ज्यादा गैप था वो, तो जैसा अपने में तो कम है इधर,
ठीक है, और इधर की साइड थोड़ा ज्यादा है, तो उनके में इतना गैप आया हुआ है। तो वो मेरे से पूछ रहे थे कि सर ये जो गैप आया हुआ है क्या हम इसको खोल करके दोबारा ठीक कर सकते हैं। तो भाई साहब मेरा यही सजेशन रहेगा आपको कि आप एक बार कंपनी के पास लेकर के जाओ शोरूम पे और उनसे बोलो। ठीक है, ये आपको लेने से पहले देखना चाहिए स्कूटी के अंदर क्या दिक्कत है, ये नहीं कि आप गए खरीदी और ले आए। पहले उसको अच्छे से परख लो, देख लो, रिव्यू देख लो यूट्यूब पे, तब आपको लेनी चाहिए। तो अगर आपके में भी ऐसा ज्यादा गैप आ रहा है तो आप उसको एक बार शोरूम पे ले जा करके दिखाओ कि सर ऐसे इतना गैप आ रहा है, मुझे ये वाली नहीं चाहिए, या तो इसको ठीक करके दो या फिर मेरे दूसरी स्कूटी ला करके दो। ठीक है, वैसे खोलने के बाद गैप ठीक नहीं होगा जहाँ तक मेरा अंदाजा है, क्योंकि जब कंपनी से ऐसा लग के आया तो आप क्या खोल करके इसको ठीक कर लोगे। तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप कंपनी के थ्रू ही ये गैप को कम करवाए, वरना आपको दिक्कत होने वाली है। अगर हाँ आप ले आए, गैप कम है आपका, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर गैप है, ये आप उसको खरीद के लेने हैं स्कूटर, और कुछ दिन बाद आपका ऐसा गैप आ जा रहा है, ठीक है, पहले ऐसा है थोड़ा सा लेकिन बाद में ज्यादा गैप आ गया, तो आपको करना क्या है यहाँ पर, इसको खोल करके अच्छे से इसकी लॉकिंग वगैरह हाथ मार करके इसको आप आराम से एडजस्ट कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ, इधर की साइड क्या हुआ था, हमारा एक्सीडेंट हुआ था। ठीक है, एक स्प्लेंडर वाला भाई था, वो हमारे से थोड़ा सा ना उसका एसेसरीज लग गई थी यहाँ पर, तो ये टूट गया था, जिस वजह से ये निशान आ गया। टेप वगैरह हमने लगा करके एडजस्ट कर दिया था, तो इसके अंदर जो लॉक होता है ना वो टूट गया था। तो हमने क्या करा, एमसील लगा करके इसके अंदर और फेविक्विक पता नहीं क्या क्या हमने लगा करके वो ठीक कर दिया। वो इसके अंदर ही गिर गया था लॉक टूट करके, और हमने वो चिपका करके बिल्कुल गैप को बंद कर दिया। देखिए यहाँ से बिल्कुल बेहतरीन, वरना आप पिछली वीडियो देखोगे ना तो यहाँ से कम इतना उठा हुआ था ये यहाँ से। तो ये चीज आप आराम से कर सकते हो। अगर गैप पहले नहीं है और बाद में हो गया है खरीदने के, तो आप उसको कम कर सकते हो। लेकिन जो कंपनी से गैप आया हुआ है और आप उसको कम करना चाह रहे हो तो वो नामुमकिन है, आप कंपनी से ही कराओ, ये मेरा सजेशन रहेगा। ठीक है, तो बाकी वैसा कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। अगर कुछ भी दिक्कत हो तो मुझे कमेंट कर सकते हो, वो आपको सोल्यूशन जरूर दे दूंगा। नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा मैं आपको या तो इसकी ओपन करने की और इसका फीचर्स बताऊंगा पूरे बिल्कुल डिटेल्स में कि इसके फीचर्स, क्योंकि बहुत से भाइयों को इसके बारे में फीचर्स के नहीं पता किस तरह से यूज करने हैं और किस तरह से क्या यूज होता है इसके अंदर। ठीक है, तो मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में। ज्यादा वीडियो को शेयर करना और लाइक करना है यार दोस्तों, पूरे वीडियो को एंड तक देखना, आप बीच में छोड़ करके चले जाते हो। ठीक है, सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में।